हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे राजस्थान के खूबसूरत रेलवे स्टेशन रतनगढ़ जंक्शन के बारे में। रतनगढ़ जंक्शन चूरू डिस्ट्रिक्ट का एक बड़ा रेलवे स्टेशन है और ये समुद्र स्थल से 313 मीटर की ऊंचाई में बनाया गया है। दोस्तों, ये रेलवे स्टेशन नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे का पार्ट है और बीकानेर डिवीज़न में पड़ता है। रतनगढ़ जंक्शन में 3 प्लेटफार्म है और 3 ट्रैक है, तो यहाँ पार्किंग की सुविधा उपलब्ध है। दोस्तों, रतनगढ़ जंक्शन का रेलवे कोड है RTGS, जो कि आप अपने रेलवे और स्टेशन के इन्फॉर्मेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ में सिंगल डीजल लाइन की ट्रेनें चलती हैं और आपको पता नहीं होगा, यहाँ से अलग अलग दिशाओं में अलग अलग ट्रेनें चलती है। यहाँ में 4 लाइन अलग है, जैसे कि सुजानगढ़, सरदारसर, चूरू और बीकानेर। दोस्तों, यहाँ से बड़ी लाइनों के लिए भी ट्रेनें उपलब्ध है, जैसे कि बीकानेर, दिल्ली सराय रोहिल्ला, इंदौर, हावड़ा, सिकंदराबाद, भगत की कोठी, जोधपुर, जम्मू तवी, बांद्रा टर्मिनस, सरदारसर और सुजानगढ़ के लिए भी ट्रेनें यहाँ से उपलब्ध है। दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा और सब्सक्राइब वाले बटन को जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।